तो आज हम बात करने वाले हैं R1 5 नहीं उसके बड़े भाई R1 की। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो ये बात है उस जमाने की, मतलब 90s की। तब होंडा और डुकाती मशहूर थे अपने फास्टेस्ट और मोस्ट डिजायरेबल बाइक बनाने में। तभी इन कंपनीज को कोई दूसरा मैन्युफैक्चरर टक्कर देने में इंटरेस्टेड नहीं थे, क्योंकि वो लोग भी बिजी थे पोकेमोन और डोरेमोन देखने में। तो तो 1998 में यामाहा ने लॉन्च किया अपने माइटी R1 को। जब ये लॉन्च हुई तो इंडस्ट्री के लिए ये गेम चेंजर बनी और ये बन गई अपनी टाइम की सबसे फास्टेस्ट बाइक। तो ये बाइक आता है लगभग 20 लाख के करीब। स्पेक्स की बात करें तो 998 सीसी के साथ आपको इसमें देखने को मिलेगा 4 स्ट्रोक लिक्विड कूल्ड फॉरवर्ड इंक्लाइन पैरेलल 4 सिलेंडर 4 वेल्व DOHC इंजन। 200 PS के पावर के साथ इसमें आपको देखने को मिलेगा 112.4 Nm का टॉर्क। तो ये बाइक मैंने प्रोवाइड करती है 20 के एम्पेयर की और